आप सभी लोगों का मेरे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं डॉक्टर ऋचा श्रीवास्तव, होम्योपैथिक फिजिशियन। फ्रेंड्स, विंटर या सर्दी का मौसम आते ही आप लोगों ने देखा होगा कि एक प्रॉब्लम जो है वो हर किसी को परेशान करती है, वो है सर्दी। मीन्स हर दूसरे आदमी को, हर दूसरे व्यक्ति को अफेक्टेड देखेंगे सर्दी की समस्या से, कॉमन कोल्ड से या फ्लू से। और ये जो प्रॉब्लम है ये कई लोगों को तो पूरे सर्दी के मौसम में ही बनी रहती है। छोटे बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, सभी लोग जो है इससे अफेक्टेड होते हैं। इसलिए आज मैं आपको एक बहुत अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगी और वो जो है आपको बहुत जल्दी जो है इंस्टेंट 1 या 2 डोज में ही आपको थोड़ा रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा इस मेडिसिन से। बहुत अच्छी है और मैं इस मेडिसिन को अपनी क्लिनिक पर बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। इसके रिज़ल्ट मुझे बहुत अच्छे मिलते हैं। तो चलिए उस मेडिसिन का पहले नाम जानते हैं और फिर जानते हैं कि आपको सिम्टम्स कैसे मिलेंगे अब और इसे आपको कैसे यूज़ करना है, कैसे खाना। फ्रेंड्स, उस मेडिसिन का नाम है एलियम सीपा और ये जो एलियम सीपा मेडिसिन है होम्योपैथिक मेडिसिन है और इस मेडिसिन को जनरली 30 या 200 की पोटेंसी में हम देते हैं। मेडिसिन है ये बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छी है। छोटे छोटे बच्चों को अक्सर जब सर्दी होती है तो अधिकतर एंटीबायोटिक्स वगैरह हम शुरू से स्टार्ट कर देते हैं और फिर वो बच्चे जो है आनाकानी भी करते लेने में। तो अगर आप इस मेडिसिन को देते हैं और अगर आप इसे ग्लोब्यूल्स फॉर्म में, मीन्स की जो आप लोग देखे होंगे वाइट कलर की छोटी छोटी मेडिसिन आती हैं, उसमें देते हैं तो उनको खाने में भी बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वो थोड़े मीठे होते हैं और वो उनको दवाई भी इस फॉर्म में मिल जाती है और रिज़ल्ट भी आपको मिल जाते हैं। तो आप बच्चों को जो है वो ग्लोब्यूल्स फॉर्म में ही दें और अगर बड़े हैं तो आप डाइल्यूशन या ग्लोब्यूल्स किसी भी फॉर्म में ले सकते हैं इसको। इसमें जो सर्दी आपको मिलेगी ये बहने वाली आपको देखने को मिलेगी। मीन्स जिनको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, नाक से पानी आता, आँख से पानी आता, जैसे अगर आप सर्दी में गए कहीं बाहर, थोड़ी बहुत ठंड लग गई, हवा लग गई ठंडी और घर आते ही आपको जो है छींकना आपने शुरू कर दिया, नाक से पानी आने लगा, आँख से पानी आने लगा, सर भारी हो गया, आँखें लाल हो गई और जो आपके डिस्चार्जेस हैं बहुत ज़्यादा एक्रिड हैं, मीन्स तीखे हैं, आपकी जो नाक है वो आप इतना ज़्यादा पानी निकल रहा है कि आपको जो नॉस्ट्रिल्स है वो छिल चुका है और आपकी आंखों से भी बहुत पानी बह रहा है। एकदम लगेगा कि बहुत ज़्यादा मुझे सर्दी के सिम्टम्स हो गए हैं, अब तो ज़ोर से सर्दी होने वाली है और वो हो भी जाती है एक्चुअली। इस तरीके के सिम्टम्स आपको मिलेंगे। न्यूरल्जिक थ्रेड पेन जैसा भी लगेगा, मीन्स एकदम सर पे, माथे पे आपको सर भारी और बहुत सीवियर पेन महसूस होगा, कंजस्टिव पेन महसूस होगा। आँखों में जलन होगी क्योंकि इतना ज़्यादा पानी निकल रहा है, इरिटेशन हो रहा है आँखों में आपके, तो आँखें भी आप बार बार रगड़ेंगे, आँखों में भी खुजली सी भी होगी साथ में थोड़ी सी और जलन भी महसूस होगी और वो लाल भी हो जाएंगी और आपको आपके गले में भी खराश पैदा होगी, खराश जैसा लगेगा, बार बार आप अपना गला जो है वो क्लियर करेंगे, हॉर्सनेस होगी आपको, साथ में बोलने में भी तकलीफ़ होगी, गले में भी थोड़ा पेन होगा। तो जो कुल मिला के सिम्टम्स मिलते हैं आपको सर्दी जुकाम में वो आपको पूरे इसमें देखने को मिलेंगे। छोटे बच्चे हैं उनमें भी आपको देखने को मिल सकता है कि उनकी भी नोज़ जो है वो रनी नोज़ होगी, हेडेक वगैरह भी वो बताएंगे कि सर दुख रहा मम्मी, सर भारी हो गया है, बॉडी पेन हो रहा है, हल्का फीवर भी लगेगा कि हो गया है। तो इस तरीके के सिम्टम्स अगर आपको मिल रहे हैं वो बच्चे और बड़ों में जैसे भी रहे, तो मैंने आपको एक साथ बता दिए हैं। इनमें से आपको ज़रूरी है कि शायद कुछ मिले कुछ ना मिले या फिर हो सकता पूरे ही सिम्टम्स आप में प्रेजेंट हो रहे हों, तो आप एलियम सीपा मेडिसिन तुरंत आप दीजिए। इसको आप 30 पोटेंसी में लीजिए और आप करीब हर 3 घंटे बाद इसको लीजिए। ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में ले रहे हैं तो आप इसकी 4-4 गोली लीजिए और अगर आप ड्रॉप के फॉर्म में ले रहे हैं, मीन्स की लिक्विड के फॉर्म में ले रहे हैं, तो आपको इसकी लेनी 30 ही पोटेंसी है और उसकी 2-2 बूंद आप अपनी जीभ में जो है वो लीजिए और इसे भी आप कम से कम दिन में 3 से 4 बार ऐसा करिए। 1 से 2 दिन में ही आपको आपके सर्दी के सिम्टम्स में बहुत अच्छा आराम देखने को मिलेगा। तो इस मेडिसिन को तो आप सर्दी के मौसम में अपने पास रखिए ही रखिए और इसमें रिजल्ट मिलते हैं। और अगर आपको फिर भी लग रहा है कि सर्दी जो है बहुत बढ़ रही है तो अपने नियरेस्ट होम्योपैथ के पास जाइए, वो आपको देखकर, आपके सिम्टम्स को देखकर आपको एक बेस्ट मिनिमम मेडिसिन निकाल कर देंगे। तो ये मेडिसिन जो है वो मैंने एक जनरल पर्पज़ से बताई है, चूँकि इसके रिजल्ट्स मुझे बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं और हर किसी में देखने को मिल जा रहे हैं, तो आप इसको एक बार यूज़ कर सकते हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी हिट करिएगा, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन गुड बाय।